एक चोर रोज गाड़ी चुरा कर ले जाता है, लेकिन आज लगता है कुछ खास होने वाला है। आज उसे कौन रोकेगा, ये देखना मजेदार होगा। वैसे हमें तो शक हो रहा है यही गाड़ी चोरी की, लेकिन असल में क्या हुआ इसे देखने से पहले। बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। ओ क्या हाल है, आज तो चोर की गाड़ी जलकर खाक कर दी गई।